हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके ही चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में जो प्रोडक्ट हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं उसका नाम है सी फ्रेश LM सस्पेंशन। दोस्तों, बारिश के मौसम में ज़्यादातर देखा गया है बच्चों के स्किन के अंदर प्रॉब्लम होने लगती है। पैरों में, हाथों में, चेहरे पर दाने निकल आते हैं, खुजली की समस्या बनी रहती है, आँख नाक से पानी बहने की प्रॉब्लम बनी रहती है, सर्दी जुकाम बहुत जल्दी हो जाता है। ये सभी बारिश के मौसम में होने वाले इन्फेक्शंस हैं। उन सभी तरह की इन्फेक्शन से अपने बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए एक बहुत ही बढ़िया सस्पेंशन जो आप अपने बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस तरह की सारी प्रॉब्लमों से आप उसको निजात दिला सकते हैं। दोस्तों, स्मार्ट लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड अहमदाबाद का एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है जो आपको बारिश के मौसम में होने वाली सभी तरह की प्रॉब्लम से आपके बच्चों को राहत देगा। दोस्तों, बात करेंगे इसके कॉम्बिनेशन की तो मोंटेलिकास्ट सोडियम सबसे पहला ड्रग इसमें लिया गया है। साथ ही लेवोसाइट्रिजाइन डाइहाइड्रोक्लोराइड के कॉम्बिनेशन में सस्पेंशन को बनाया गया है जो बच्चों में होने वाली स्किन की प्रॉब्लम, साथ ही साथ बारिश के मौसम में होने वाला सर्दी जुकाम, खांसी, आँखों से और नाक से पानी बहने की समस्या, इन सभी के ऊपर बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देता है। दोस्तों, आज की डेट में डॉक्टरों द्वारा भी सबसे ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है, इस कॉम्बिनेशन को यूज़ किया जाता है क्योंकि बारिश के मौसम में देखा गया है कि इसी तरह की प्रॉब्लम हमें हमारे बच्चों को फेस करना पड़ती है क्योंकि बारिश में भीगने की वजह से बहुत ही जल्दी एलर्जिक सिम्टम्स आ जाते हैं। या तो उन्हें छींके चलने लगती है, या आँख नाक से पानी बहने लगता है, या सर्दी जुकाम हो जाता है, या कहें कि उन लोगों को बच्चों को स्किन की प्रॉब्लम हो जाती है, हाथ पैरों में, चेहरों पर दाने, खुजली होना, रैशेज हो जाना। उस तरह की सारी समस्याओं का अंत इस सिरप से हो जाएगा। दोस्तों, बात करेंगे इसकी कीमत की तो लगभग 75 रुपये MRP के साथ लगभग 60 ml की क्वांटिटी में ये सिरप आपको आपके नियरेस्ट सभी मेडिकल स्टोर्स पर मिल जाएगा। डॉक्टरों द्वारा भी बहुत ही ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों, बात करेंगे इस सिरप की क्वालिटी की तो एक बहुत ही बढ़िया डिलीशियस पाइनएप्पल के फ्लेवर में इस सिरप को बनाया गया है जो छोटे बच्चों में बहुत ही अच्छा फ्लेवर माना जाता है और बच्चे दवाई लेने से कि बेटर है, कड़वा है, इस तरीके की कोई प्रॉब्लम इस सिरप में या सस्पेंशन में नहीं है। दोस्तों, बात करेंगे इसके डोजेस की तो यदि आपका बच्चा 3 साल से छोटा है तो आप इस सिरप की 2.5 ml की मात्रा उसको दिन में एक बार दे सकते हैं। 2.5 ml सिरप या एक छोटा चाय के चम्मच का आधा हिस्सा, आधा छोटा चम्मच चाय वाला, या इसके अंदर मेज़रमेंट कैप दी गई है, आप उससे 2.5 ml की क्वांटिटी अपने बच्चे को दिन में एक बार दे सकते हैं। मेरा ये मानना है कि इस सस्पेंशन को यदि आपका बच्चा स्कूल या स्टडी करने के बाद दिन में आराम कर रहा हो तब दिया जाए या रात को सोने से पहले उसको दिया जाए। दोस्तों, क्योंकि इसमें लेवोसाइट्रिजिन एंटी एलर्जिक ड्रग लिया गया है, साथ ही मोंटेलिकास्ट भी है, तो थोड़ा सा नींद का असर बच्चों में रहेगा सस्पेंशन की वजह से। दोस्तों, आई होप मेरे इस वीडियो से मेरे बहुत से दोस्तों को बहुत फ़ायदा पहुँचे, यही मेरा उद्देश्य है। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे फिर एक ऐसे नए वीडियो के साथ। तब तक आप अपने चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।